दोस्तों ये गेम है और ये गेम हम लोग खेलेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। ये गेम जो जीतेगा उसे 500 रुपये मिलेगा। मैं तो पहले गेम में ही हार गई, अब आप लोगों को पारी है। मेरा पारी है गाइस, मैं तो जीत जाऊंगी। अरे नहीं, मैं नहीं जीता। अरे ये क्या, ये गेम खेल रही है, ये बदबू दे रही है आप लोगों को। तो ये गायब हो गया, अब क्या होगा इसके साथ। हे गाइस, मैं आउट हो गया। आप लोग जरूर बताना कि कैसे खेले हम लोग। तो पारी है इस लड़की की। अरे इस लड़की को तो फ्रेंड मदद कर दिए, पर नहीं होगा, ये गेम आउट होगी। गाइस अब मेरी पारी है। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं जीत जाए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना, ढेर सारा कमेंट कर। फिर गाइस मैं जीत गया, 500 रुपया मैं जीत गया। आप लोगों को कमेंट में बताना 500 रुपये को मैं क्या करूंगी। आज पार्टी करूंगी सब मिलके, वाह।